रूबी कवि अपने नन्हे नन्हे अंडों पर बैठी हुई थी। उसकी आंखों में फिक्रों की नमी थी, पैरों में कमजोरी और दिल में भूख की चुभन। वो बार बार घोंसले के बाहर देखती और आह भरती। रूबी कवि बोली, लल्लू जी, सुन रहे हो? कब से तुम्हें पुकार रही हूँ। घर में एक दाना तक नहीं बचा। अंडों पर बैठी हूँ, उड़ भी नहीं सकती। आखिर कब तक मैं यूं ही भूखी रहूंगी। जाओ, कुछ कमा कर लाओ, खुदा का वास्ता है तुम्हें। लल्लू कौवा अंगड़ाई लेता हुआ बोला, अरे रूबी, बस अभी जा रहा हूँ। तुम्हें मेरा जरा सा आराम भी बर्दाश्त नहीं होता। दिन भर की थकन होती है, इसलिए सोता हूँ। जंगल कोई भागा नहीं जा रहा, कमा ही लूंगा। सब्र करो। ये कहकर लल्लू कौवा अपना कुल्हाड़ा उठाता है और जंगल की तरफ चल पड़ता है। लल्लू कौवा सुस्तों का सरदार था। 2 कदम चला, एक तरफ देखा, कुल्हाड़ा एक तरफ रखा और बोला, अरे वाह, कितनी ठंडी छाँव है। जरा आंख लग जाए तो दम ताज़ा हो जाएगा। काम तो शाम को भी हो सकता है। खाली पेट काम कौन करता है। बस 5 मिनट सो लेता हूँ। और वो वहीं सो गया। सुबह गुजरी, दोपहर गुजरी, सूरज ढल गया। आंख खुली तो पेट में आग लगी हुई थी। लल्लू कौवा घबरा कर बोला, अरे हाय हाय, शाम हो गई। भूख से जान निकल रही है। अब क्या करूं? घर जाऊं तो रूबी सवाल करेगी। कुछ ना कुछ जतन करना पड़ेगा मुझे। तभी उसे दूर खड़ी माँ गाय घास चरती दिखाई दी। लल्लू कौवा दौड़ता हुआ माँ गाय के पास पहुंचा। गाय माँ, मैं बहुत मजबूर हूँ, भूखा हूँ और कमजोर हूँ। दिनों से कुछ नहीं खाया मैंने। मेरे माँ बाप भी नहीं रहे। माँ समझकर थोड़ा दूध दे दो। माँ गाय की आंखें भर आईं और वो बोली, अरे कव्वे, ऐसे मत रो। तेरी आवाज़ से मेरा दिल काम किया है। ये दूध अल्लाह की अमानत है। ले, पी ले। जान में जान आ जाएगी। मगर याद रखना, मेहनत ज़रूरी होती है। लल्लू कौवा जी भरकर दूध पीता है। हम्म, क्या मज़ा है। पेट भर गया, जान लौट आई। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। रात को लल्लू कौवा घर लौटता है। रूबी कवि फौरन बोल पड़ी, क्या लाए? कुछ दाना, कुछ अनाज। मैं भूख से नढाल हूँ। अंडे भी कमज़ोर हो रहे हैं। लल्लू कौवा फौरन ड्रामा करता है। अरे रूबी, क्या बताऊं, मैं तो दूसरों की मदद में लग गया। एक बूढ़ी फख्ता गिर गई थी। पूरे जंगल ने मुंह मोड़ लिया उससे। मैं ही उसकी मदद को गया, उसमें दिन गुजर गया सारा। रूबी कवि को बहुत गुस्सा आया और वो तल्ख लहजे में बोली, वाह, मेरे नसीब में भूख और तुम्हें दुनिया की खिदमत। मैं मर जाऊं तो परवाह नहीं। जाकर सो जाओ, कम से कम पेट तो बड़ा है तुम्हारा। लल्लू कौवा खर्राटे लेकर सो गया। रूबी कवि सारी रात आंसू पीती रही। अगली सुबह फिर वही ड्रामा। लल्लू कौवा दिल में बोला, पहले गाय माँ का दूध पीता हूँ, फिर काम का सोचेंगे। खाली पेट दिमाग नहीं चलता मेरा। वो फिर रोता हुआ गाय माँ के पास पहुँचता है। गाय माँ, आज भी बहुत भूखा हूँ। कल से कुछ नहीं खाया मैंने। जान निकल रही है, थोड़ा सा दूध दे दो। गाय माँ बोली, कव्वे, ये आखिरी बार है। मेहनत सीखो, बहाना छोड़ो, दूध पी लो, मगर वादा करो। हाँ हाँ, वादा, बिल्कुल वादा। और वो दूध पीकर फिर सो गया। शाम को रूबी कवि का सब्र टूट गया। बस, बहुत हो गया। अब मैं खुद कमा कर लाऊंगी। ये लल्लू मुझे मार देगा। वो पहले कबूतरी के पास गई, फिर मानो चिड़िया के पास। मानो चिड़िया ने शफकत से कहा, रूबी बहन, तुम ठीक वक्त पर आई हो। लल्लू कौवा काम का नहीं, ये तो पैदाइशी सुस्त है। लो, ये खाना खा लो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। रूबी कवि ने पेट भरकर खाना खाया और फैसला किया, आज मैं सच देख कर ही रहूंगी। ये लल्लू कौवा रोज कहाँ जाता है और दाना क्यों नहीं लेकर आता। वो छुपकर लल्लू कौवे के पीछे गई। लल्लू कौवा गाय माँ से फिर रो रहा था। गाय माँ, आज भी थोड़ा सा दूध दे दो। मैं कल से नहीं मांगूंगा। मैं बहुत बीमार हूँ और भूखा भी। तभी रूबी चीख कर निकलती है,
बस आज पर्दाफाश हो गया, ये झूठा है, ये कामचोर है, ना तुम्हें धोखा दे रहा है ये। गाय माँ गुस्से में आ गई। ओहो, बदतमीज, मक्कार और फ्रीखोर, एक और जोरदार लात मारूं तुझे। लल्लू कौवा जमीन पर गिरा, चीखने लगा। मेरी कमर, मैं सुधर जाऊंगा, झूठ नहीं बोलूंगा, मेहनत करूंगा, बस मुझे बचा लो। ये सबक याद रखना। लल्लू कौवा दर्द से कराहता हुआ जमीन पर पड़ा था। उसके पैरों में लर्जिश थी, आंखों में खौफ और दिल में पहली बार नदामत। लल्लू कौवा सिसकते हुए बोला, रूबी, मुझे माफ कर दो, मैं वाकई बहुत गलत था। आज पहली बार समझ आया है, मेहनत के बगैर रिस्क नहीं मिलता, धोखे की रोटी जहर बन जाती है। मैं अब बदल जाऊंगा, वादा करता हूँ। रूबी कवि सख्त लहजे में बोली, वादे नहीं, अमल चाहिए मुझे। मेरी आंखों के आंसुओं की कीमत दो, उन अंडे की जिम्मेदारी समझो। अगर आज के बाद भी झूठ बोला तो मैं साथ नहीं दूंगी। मानो चिड़िया भी वहां आई और उसने टोक कर बोला, लल्लू, आखिरी मौका है, मेहनत को इज्जत दो, वरना अंजाम अच्छा नहीं होता। कुछ दिन गुजर गए। लल्लू कौवा ज़ाहरी तौर पर बदल गया था, मगर अंदर लालच जिंदा था। एक शाम वो बड़बड़ाया, मेहनत में वक्त लगता है, रूबी को जल्दी सहूलत चाहिए। अगर ज़्यादा पैसा आ जाए तो सब खुश हो जाएंगे, बस एक छोटा सा रास्ता। उसी लम्हे उसकी नज़र किसान के खेत पर पड़ी। रात की तरीकी में लल्लू कौवा टोकरी लेकर खेत में जा घुसा। वो खुद से बोला, बस आज ही, कल से सच्चा काम करूंगा। किसान को क्या पता चलेगा, सब्जी बहुत है यहाँ, थोड़ी सी ले लूं तो क्या। वो छुपके सब्जियां टोकरी में डालता रहा। दिल तेज धड़क रहा था, मगर लालच गालिब था। घर पहुंचकर वो खुशी से उछल पड़ा। रूबी, देखो कितनी सब्जियां लाया हूँ, अब तो खूब पैसा आएगा, हम अमीर हो जाएंगे, तुम खुश रहोगी। रूबी चौंक गई और बोली, ये कहाँ से लाए हो? ये सब तुम्हारी मेहनत नहीं लगती। सच सच बताओ, किसका हक लेकर आए हो? लल्लू कौवा नजरें चुराकर बोला, बस ऐसे ही मिल गई थी। रूबी कवि का दिल कांप उठा। यही झूठ फिर, यही शॉर्टकट, क्या सबक नहीं मिला तुम्हें? लालच हमें ले डूबेगा, मैं इस रिस्क को हाथ नहीं लगाऊंगी। अगले दिन खेत में किसान चीखता हुआ आया, चोर, मेरे खेत लुट गए, सब्जी गायब है, आज नहीं छोड़ूंगा उसे मैं। शोर सुनकर मानो चिड़िया भी वहां आ गई। सबकी नजरें लल्लू कौवे पर जम गईं। उसकी टांगें कांप रही थीं। मानो चिड़िया आगे बढ़ी और बोली, सच सामने आ गया है लल्लू, अब मजीद छुप नहीं सकता। पास खड़ी गाय माँ ने गहरी आवाज में कहा, मैंने दूध दिया था, धोखा नहीं, मेहनत का वादा था, चोरी का नहीं। लल्लू कौवा फूट फूट कर रो पड़ा। हाँ, मैंने चोरी की, मैं लालची हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मुझे सज़ा मिलनी चाहिए, बस रूबी को माफ़ कर दो। रूबी कवि की आंखों में आंसू थे, मगर आवाज़ मजबूत। सजा के बगैर इस्लाह नहीं होती लल्लू, और इस्लाह के बगैर रिश्ता नहीं चलता। फिर सबने फैसला किया कि लल्लू कौवा किसान के खेत में महीनों मुफ्त मेहनत करेगा, चोरी की सब्जी का एक एक दाना वापस करेगा। ऐसे ही महीने गुजर गए। लल्लू कौवा पसीने में भरा हुआ, मगर दिल साफ होने लगा। वो खुद से कहता है, यही असल रिस्क है, यही सुकून है, मेहनत का फल मीठा होता है। आखिरकार एक दिन रूबी कवि उसके पास आई। मैं देख रही हूँ लल्लू, तुम बदल रहे हो, आंखों में अब झूठ नहीं है, चलो घर लौट चलते हैं। लल्लू कौवा रोते हुए बोला, रूबी, ये मेरा दूसरा जन्म है, मैं वादा करता हूँ आज के बाद मैं हर रोज़ मेहनत करूँगा और अपने अंडों का भी पूरा ख्याल रखूँगा। तुम फिक्र ना करो, मैं अब बदल कर दिखाऊँगा। प्यारे दोस्तों, जो आसान रास्ता चुनता है वो इज्जत खो देता है, और जो मेहनत को अपना लेता है वो सब कुछ पा लेता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। आप सभी का शुक्रिया।